सो दोस्तों आप भाई अपने भाई हैंडल बार्स को चेंज करने की, तो भाई इसके लिए इजी स्टेप है। आपको यहाँ पर एक नट दिखा होगा, तो भाई ये वाला नट जो है ये हमें खोलना होगा। एक ये नट है और देन यहाँ साइड है, और देन भाई उसके बाद अपने जो हैंडल बार वेट है ये भी निकालने होंगे। और उसके बाद निकालने होगी आपको भाई ब्रेक मास्टर सिलेंडर, और साथ ही साथ भाई ये वाला स्विच, और साथ साथ सेम भाई यहाँ पर भी हमें ये वाला स्विच निकालना होगा। ये वाला हैंडल बार, ये वाला जो क्लच वाला योक है भाई ये निकलेगा पाइप को निकालने के बाद ही, ये इसकी तरह नहीं निकलता है। इसे भाई हमें स्लाइड करके निकालना पड़ेगा। उसके लिए भाई ये चीज़ जो है अपना ग्रिप है, इसे भाई निकालना पड़ता है, और ये भाई काफ़ी मुश्किल से निकलता है। अगर न्यू बाइक हो आपकी, अगर आपने आज से पहले चेंज नहीं किया है तो बहुत टफ है। तो चलिए करते काम को शुरू, देन भाई करते अपने हैंडल बार को चेंज। सो फाइनली दोस्तों अपना जो पुराने वाला हैंडल बार है भाई वो निकल चुका है, और ये रहा भाई अपना न्यू वाला हैंडल बार। चलिए भाई करते इसे फिट। सो दोस्तों हम थोड़ा बहुत भाई दोहरी का इस्तेमाल करने वाले हैं, क्योंकि अपने जो स्विच से थोड़े बहुत भाई अच्छे से वर्क नहीं करते, तो भाई थोड़ा बहुत दोहरी का इस्तेमाल करते हैं, और जो भी प्रॉब्लम होगी वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो ये काम हो चुका है। चलो सो दोस्तों ये रही अपनी भाई पुराने वाली ग्रिप, और ये रही भाई अपनी न्यू वाली। तो इसके आप देख सकते हो भाई ग्रिप्स वगैरह बिल्कुल सही है। तो चलिए भाई करते से इंस्टॉल। और दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर लगाएंगे ग्रीसिंग, ताकि भाई अपनी जो एक्सेलेरेशन है वो स्मूथ रहे। फाइनली दोस्तों अपने जो राइट साइड वाला काम है भाई वो हो चुका है डन। तो भाई हमने इसमें जो है अपना ग्रिप वो भी चेंज कर दिया है, हैंडल पाइप भाई वो भी चेंज कर दिया है, बाकी ब्रेक वगैरह की सेटिंग भी कर ली है। तो चलो भाई अब बाकी सब कुछ सही है। अब बारी लेफ़्ट की, तो चलो। तो दोस्तों अपना लेफ़्ट साइड वाला जो हैंडल होल्डर है भाई वो भी निकल चुका है। ये रहा भाई ओल्ड वाला, और ये है न्यू वाला। चलिए करते से फिट। सो दोस्तों इस वाले स्विच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है भाई हॉर्न वगैरह में, और इसमें डस्ट भी काफ़ी ज़्यादा गई है। तो आप देख सकते हो इसमें जो दोहरी है भाई वो डालना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। तो चलिए भाई वीडियो में ये चीज़ आ ही नहीं रही है। चलिए दोस्तों फिटिंग कर लेते हैं लेफ्ट वाले हैंडल बार की। सो दोस्तों फाइनली अपने जो हैंडल बार वाला काम है भाई वो भी हो चुका है कंप्लीट। अपनी जो दोनों पाइप से भाई वो हो चुकी है चेंज। फिलहाल के लिए यही कुछ था भाई आज की वीडियो में, और ये रही भाई अपनी टेल। तो फिलहाल आप देख लो। सो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। जय हिंद जय भारत। बाकी कल की वीडियो में आपके लिए देखने के लिए मिलेगा बाकी काम जो अपना रहता है।